नमस्कार, मेरा YouTube चैनल स्वाद की बात सेहत के साथ में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि हरी सब्जियां, पत्तेदार सब्जियां, कच्ची सब्जियां, इनको अधिक समय तक किस तरह से ताज़ा रख सकते हैं। आप मेरा चैनल देखने से पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन को प्रेस करें। ये हरी मिर्च है, इसके डंठल हैं, इस तरह से हम इनके डंठल को हटा देंगे। ये हमने एक दो के डंठल नहीं हटाए थे, इस तरह हटाएंगे। और ये हरी मिर्ची बिल्कुल सूखी होनी चाहिए, 8-10 दिन आराम से चल जाती है ये मिर्ची। और कोई भी हम एयर टाइट डिब्बा लेंगे, उसमें ये न्यूज़पेपर है, इसको इस तरह से रखेंगे। अब इसमें हम ये हरी मिर्ची इस तरह से रख देंगे क्या, और इसको पेपर को हम इस तरह से दबा देंगे। इस तरह से फोल्ड किया और इसको बंद करके हम इस तरह से रख देंगे। ये काफ़ी समय तक खराब नहीं होती है, ताज़ा रहती है। कड़ी पत्ता है, ये इस तरह से लेके और इनके पत्तों को इस तरह निकालेंगे। ये मैंने पहले से ही ताज़ा करके रख रखा है। 10 दिन हो गए इनको मेरे पास। ऐसे बिल्कुल हरे रहते हैं, सूखे। ये हमने निकाले पत्ते। अब इसके अंदर हम न्यूज़पेपर बिछाएंगे। ये कड़ी पत्ते को इसमें रख देंगे और पेपर को फोल्ड करेंगे। इसके बाद में हम इसके एयर टाइट से कर देंगे। ये हो जाएगा। ये धनिया है, इस धनिया को भी हम इसी तरह से रखेंगे। तो इसमें जितना भी अगर पानी भी होगा तो ये सोख लेगा पेपर, ये नमी दूर हो जाएगी इसकी। ये काफ़ी समय तक चल जाता है। ये गंवार की फली है, इन फलियों को भी हम इसी तरह से रखेंगे। इनको आप अगर साफ करके रखें तो साफ करके भी रख सकते हैं, और नहीं तो इस तरह से रख दें। ये कई समय तक ताज़ा रहती है फलियाँ। और फिर इन सबको हमें फ्रिज के अंदर रखना है। ये फली है, मैंने रख रखी है, 10 दिन हो गए ऐसे के ऐसे। ये अदरक है, अदरक को भी आप इसी तरह रख सकते हैं। इसको मैंने पहले ही धो के और सुखा ली। अब इसको भी इसी तरह से हम रखेंगे। सब सब्जियों को साफ करके आप इसी तरह से रख सकते हो, तो ताज़ा रहेगी सब्जियां। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करें।